हरियाणा के पानीपत में रिफाइनरी के पास गोल चक्कर पर शनिवार दोपहर एक बड़ा हादसा हो गया। यहां केमिकल से भरे कैंटर में गैस वेल्डिंग करते वक्त ब्लास्ट हो गया। ब्लास्ट इतना भयंकर था कि कैंटर के परकच्चे उड़ गए। इससे 2 लोगों की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि एक जो है वो घायल है। हादसा होने पर स्थानीय लोगों और राहगीर दौड़कर मौके पर पहुंचे और बचाव कार्य शुरू कर दिया। मामले की सूचना मिलते ही पुलिस भी वहां आ गई। सूचना मिलते ही पुलिस ने एम्बुलेंस को मौके पर बुलाया, जहां से हादसे के शिकार हुए सभी को तुरंत सिविल अस्पताल में ले जाया गया। पुलिस ने आगामी कार्रवाई शुरू कर दी है।